हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू पीके स्पेशल क्लासेस। पीके स्पेशल क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, इलाहाबाद हाई कोर्ट जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वाला एग्ज़ाम था उसका टाइपिंग टेस्ट आ गया, लेकिन जितना भी आप कन्फ्यूजन दूर करिए, कोई ना कोई कन्फ्यूजन नया आ जाता है। दोस्तों, इस बार फिर कन्फ्यूजन आ गया है। आप लोग देख रहे हैं टाइपिंग रूल चेंज हो गया है। यह एक प्रकार से मैंने लिखा है धोखा है, तो वास्तव में यह कैंडिडेट के साथ धोखा ही किया जा रहा है। दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि आखिर में टाइपिंग का जो रूल हुआ है क्या चेंज हुआ है। दोस्तों, आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड किए होंगे। देखिए निचला जो आप लोग सेकेंड पेज देखेंगे तो जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैंडिडेट के लिए, तो इसमें आप देखिए सबसे पहले आप इंस्ट्रक्शन देखिएगा 6 नंबर का। 6 नंबर में लिखिए, सॉरी 6 नंबर में नहीं, देखिए ये है आपका 9 और 10। 9 में देखिए ये फॉर क्वालिफाइंग। दोस्तों, ये जो टाइपिंग टेस्ट है इंग्लिश का 30 WPM और हिंदी वाला जो 25 WPM है, ये क्वालिफाइंग कर दिया गया है। जब इनको क्वालिफाइंग करना था तो नंबर देने की कोई आवश्यकता नहीं थी। जो 25 नंबर इन्होंने लिखा हुआ है तो 25 नंबर देने की कोई आवश्यकता नहीं। जब क्वालिफाइंग इन्होंने लिख दिया है तो जो क्वालिफाई कैंडिडेट होता है उसके बेसिस पे वो नंबर बनाते हैं। जबकि क्वालिफाइंग यदि आप कर लेंगे तो आपको 30 नंबर पूरा मिल जाएगा। 30 WPM यदि आप करेंगे तो इनको ये देखिए रूल चेंज हुआ है, जबकि पिछली बार ऐसा नहीं था। आपको आपकी स्पीड पे नंबर मिलता था। चलिए देखिए एक इन्होंने रूल चेंज किया ये वाला, और जो नेक्स्ट आएंगे 16 नंबर पे आप देखेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है लेआउट। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड इन रेमिंगटन कीबोर्ड लेआउट विथ मंगल फॉन्ट। दोस्तों ये देखिए पिछली बार इन्होंने इन स्क्रिप्ट में लिखा हुआ था, अब इन्होंने लिखा हुआ है कि रेमिंगटन कीबोर्ड में ये टाइपिंग कराएंगे। दोस्तों, ये जबकि बहुत सरासर धोखा है। सबसे पहली बात कि कैंडिडेट के साथ धोखा ही है। और इन्होंने यदि ठीक है मंगल फॉन्ट में रेमिंगटन कीबोर्ड किया तो इनको 1 महीने का टाइम देना चाहिए था कैंडिडेट को टाइपिंग करने के लिए। तो दोस्तों, ये दोनों का दोनों देखिए रूल चेंज हो गया है। अब हम लोग को क्या करना है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना होगा। दोस्तों, आपको आप इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो होम साइट खोलेंगे तो इसमें देखिए हेल्प डेस्क का मेल लिखा हुआ है AHC class 3 and 4 @gmail.com, और देखिए एक नंबर लिखा हुआ है 02261087530। दोस्तों, इस पे फ़ोन करना है। अभी तो फ़ोन लगेगा नहीं, सुबह 10 से 6 के बीच में ही लगता है फ़ोन अधिकतर। और इस पे मेल करना, मैंने मेल कर दिया है। ये दोनों मैंने प्रॉब्लम बताया हुआ है। आप लोग भी मेल करके बताइए कि ये ऐसा नहीं है, ये जो है मंगल फॉन्ट पे इंस्क्रिप्ट लेआउट पे करें। इन्होंने रेमिंगटन पे लिखा हुआ है। सो यह कैंडिडेट के साथ धोखा ही है। पहले मैंने बताया था कि पहली जो इसका एग्ज़ाम हुआ पिछली बार भी हुआ है, वो इंस्क्रिप्ट पे हुआ है, ना कि रेमिंगटन। ये पहली बार ऐसा देखा जा रहा है जो रेमिंगटन पे हुआ हो। इन्होंने कीबोर्ड का यूज कर रहे हैं दोस्तों। और ये फॉर क्वालिफाइंग, मैंने बोला जब फॉर क्वालिफाइंग है तो आपको नंबर देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको नोटिफिकेशन में लिख देना चाहिए कि डायरेक्ट आपको क्वालिफाइंग 30 WPM है और 25 WPM हिंदी पे है। तो आप लोग प्लीज़, मैं सभी लोगों से निवेदन करता हूँ कि आप लोग इस हेल्प मेल आईडी जो है, हेल्प डेस्क की मेल आईडी है AHC class 3 and 4 @gmail.com और 02261087530। इस पर फ़ोन करके ज़रूर इनसे बात करें कि आखिर में इन्होंने ऐसा क्यों किया। दोस्तों, मैं भी प्रयासरत न हूँ कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा मेल जाए ताकि ये